अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं यावर आफ्ताब और आप देख रहे हैं डॉक्टर ऑटो इंडिया। यह होंडा करेटा है, इसका क्लच मतलब इसका इंजन रनिंग में आवाज़ कर रहा है। तो ये देखिए, ये आवाज़ जो हो रहा है ये क्लच की वजह से हो रहा है। अब ये देखिए क्लच आपने आज छोड़ने में जो आवाज़ कर रहा है ये क्लच रिलीज वायरिंग का आवाज़ है, जिसकी वजह से ये नॉइज़ हो रहा है इंजन रनिंग में। ये देखिए ये गियर बॉक्स खोल दिए, क्लच के फिंगर में लाइन बना चुका है, फिंगर पूरा बैठ गया तो क्लच में चेंज करना पड़ेगा। और ये देखिए ये वायरिंग पूरा टूट गया है, यही आवाज़ कर रहा था, इसलिए क्लच आपने बार बार ये आवाज़ करता है। ये वायरिंग चेंज करेंगे, क्लच वाला सब चेंज करेंगे। नया क्लच प्लेट सेपरेट लाए उसको लगा रहे हैं। ये देखिए नया रिलीज वायरिंग, ये पुराना माल है, ये पुराना और टूट गया पूरा रिलीज वायरिंग। देखिए पूरा टुकड़ी हो गया, ऐसा क्लीन कर दिए, इसको लगा हुआ के चढ़ा के फिर आवाज़ सुनाते हैं कि आवाज़ का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं। नया रिलीज वायरिंग लगा दिए, पुराना माल है। ये देखिए नया क्लच में कोई ऐसा दाग नहीं है, ये पुराना वाला में इसको लगा देंगे। ये रेडी कर दी है। पहले ऐसा आवाज़ कर रहा था खस खस करके, वो आवाज़ भी नहीं कर रहा है। और क्लच दाबने की आवाज़ तो और ज़्यादा ही आवाज़ कर रहा था। हम दाब, ये देखिए दाब के इसमें ज़्यादा ही आवाज़ कर रहा था, पर अब ऐसा कोई आवाज़ नहीं है। ठीक है, इसका बैलेंस चेंज कर दिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। ये देखिए गाड़ी 80-60 के स्पीड में चल रहा है, तो प्रॉब्लम नहीं दे रहा है। क्लच में कोई नॉइज़ भी नहीं है, अब प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।